हेलो गाइस, मिनी ब्लॉग में आपका स्वागत है। ये देखिए मेरी सिस्टर है। देखिए हमारे गांव में कितनी बारिश हुई है, एकदम पूरा गीला हो गया है। पेड़ है, कितना अच्छा लग रहा है ना, हरा भरा, बारिश का टाइम का है। ये देखिए नीचे का लोग, गाइस नेनुआ का पेड़ है जिसको सब तोरई बोलते हैं। हमारे जलनखोर पड़ोसी हैं, देख सकते हैं आप। जैसा कि ये देखिए हम लोग छत पे हैं, पीछे का व्यू देखिए कितना सुंदर लग रहा है ना, हरा भरा सा, बहुत अच्छा लग रहा है। गांव की बात ही निराली है कुछ।